हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर अनदर वीडियो। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप 3 मोस्ट सेफ ट्रक के बारे में। इस लिस्ट पर नंबर फर्स्ट पे आता है स्कैनिया का S1 और गाइस ये बहुत सेफ ट्रक है। नंबर सेकंड पे आता है अशोक लीलैंड S3। गाइस इस ट्रक में सेफ्टी के साथ साथ बहुत अच्छे फीचर्स भी आपको मिल जाएंगे। ये ट्रक 100 से 230 टन लिफ्टिंग कर सकता है। नंबर 3 को जानने से पहले आप भी मेरी तरह इंडिया से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नंबर 3 पे आता है टाटा का S2।